हाय फ्रेंड्स, देखिए ये हमारे पास USB ब्लूटूथ आया है। ये 6 वोल्ट की बैटरी से चलता है। इसी के अंदर छोटी सी बैटरी रखी होती है और छोटी सी एक प्लेट होती है और एक साउंड होता है और कुछ नहीं होता है इसके अंदर। इसमें दिक्कत ये है कि ये चालू तो होता है, देखिए ऑन है, लेकिन ये यहाँ पे साउंड नहीं बज रहा है। इसमें यही दिक्कत है। देखिए मेमोरी लगा के दिखाते हैं। देखिए ये ऑन है, फिर भी यहाँ पे कोई भी आवाज़ नहीं आ रही है। इसमें यही दिक्कत है। चलिए इसको खोल के देखते हैं इसमें क्या दिक्कत है। स्टेप बाय स्टेप आपको बताएंगे। हमारे चैनल पे नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें। चलिए इसको खोल के देखते हैं इसमें क्या दिक्कत हो सकती है। ये बैटरी से चलता है। इसी के अंदर छोटी सी बैटरी रखी होती है। ये छोटी सी एक प्लेट है, बस इसमें इतना ही है। फिर भी ये बढ़िया अच्छा आवाज़ देता है, बढ़िया बजता है। ये बूफर की तरह है। देखिए इसके वायर देख लेते हैं, कोई वायर तो नहीं टूटा है। कोई सा वायर तो सभी जुड़े हुए हैं, कोई भी वायर नहीं टूटा है। इसके बैटरी के 2 वायर होते हैं और 2 साउंड के वायर होते हैं और इसमें कुछ नहीं होता है। इसको स्टेप बाय स्टेप देखेंगे। इसमें आवाज़ नहीं आ रही है तो हम सबसे पहले साउंड को खोल के चेक करेंगे कहीं साउंड तो नहीं ख़राब है, क्योंकि ज़्यादातर साउंड ही ख़राब होता है। इसमें आवाज़ ना आने का कारण यही होता है कि ज़्यादातर इसमें साउंड ख़राब होता है। अगर साउंड सही होता है तो फिर आगे देखेंगे क्या दिक्कत है। सबसे पहले हम साउंड को खोल के चेक करेंगे मल्टीमीटर से कि हमारा ये साउंड सही है कि नहीं है। देखो हमने स्पीकर को खोल लिया है। यहाँ पे भी देखिए वायर जुड़े हुए हैं, कोई दिक्कत नहीं है। देखिए छोटी सी बैटरी दिख रही है, यहाँ पे दिक्कत है। देखिए ये स्पीकर ही हमारा ख़राब है। यहाँ पे देखिए हाथ लगाने पे बजता है। इसका मतलब है कि ये अंदर से शॉर्ट हो चुका है। यहाँ पे देखिए एक वायर इसका शॉर्ट हो चुका है, ये वाला। यहाँ से तो कनेक्शन सही है, लेकिन साउंड के अंदर जो वायर 2 वायर जाते हैं साउंड के अंदर, ये वाला पहला वायर ये अंदर से ही शॉर्ट हो चुका है। इसकी वजह से हमारा साउंड नहीं बज रहा है। इसको रिपेयर करके दिखाएंगे किस तरह से रिपेयर करते हैं साउंड को। इसको ठीक करेंगे। ये वाला वायर है तो हम इसी को हम निकालेंगे ये कहाँ से टूटा हुआ है। यहाँ पे उंगली लगाने पे देखिए बजने लगता है। इसका मतलब है कि ये अंदर से ही शॉर्ट हो चुका है। चलिए इसको यहाँ पे ये खोल के देखते हैं और बाकी सब सही है और कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे देखिए ये चिट लगा हुआ है। इसी के अंदर से 2 वायर निकलते हैं। एक वायर शॉर्ट हो चुका है, इसकी वजह से सप्लाई नहीं जा रही है, जिससे हमारा साउंड बज नहीं रहा है। इसी को निकाल के चेक करेंगे कहाँ से शॉर्ट है। देखें यहाँ पे 2 कनेक्शन हैं, 2 वायर हैं। ये वाला वायर टूटा हुआ है, इसी की वजह से दिक्कत हो रही है, हमारा साउंड नहीं बज रहा है। हम यहाँ पे चेक करके निकालेंगे कहाँ पे टूटा हुआ है, क्योंकि यहाँ पे एक कोयल होती है, एक तार की कोयल होती है जो साउंड के अंदर तक लपेटी होती है। वहीं से अगर ये ख़राब हो जाए, शॉर्ट हो जाए, तो ये साउंड हमारा बजता नहीं है, काम करना बंद कर देता है। हम ये इसी का एक वायर लेके चेक करेंगे कहाँ तक सप्लाई आ रही है। यही वाला वायर ख़राब है, इसलिए हम इसको यहाँ पे टच करके देखेंगे। जहाँ पे बजने लगेगा वहीं पे हम इसको जोड़ देंगे। देखिए यहाँ से टूटा हुआ है। देखिए वायर टच करने में ये बजने लगता है।
यहीं से हमारी सप्लाई गड़बड़ है। हम यहाँ पे एक छोटा सा वायर लेके यहाँ पे जोड़ देंगे, जो यहाँ से सप्लाई गई है, ये यहाँ से अंदर की तरफ सप्लाई गई है। यहाँ पे देखिए एक वायर आया है बाहर से, एक छोटा सा वायर लेंगे, हम इसको यहाँ पे अच्छे से सोल्डरिंग कर देंगे। यहाँ पे हम इसको जोड़ देंगे छोटा सा वायर लेके, तो हमारा स्पीकर सही हो जाएगा, बजने लगेगा। ज़्यादातर साउंड यहीं से ख़राब होते हैं, कोई सा भी साउंड हो आप मीटर से चेक करके यहाँ से ठीक कर सकते हैं। यहाँ पे इसको हम जोड़ देंगे अच्छे से, यहाँ से टूटा हुआ है। यहाँ पे एक तार की पूरी कोयल होती है छोटी सी, यहीं से फॉल्ट हो जाती है, इसकी वजह से स्पीकर नहीं बजता है। इसलिए हम इसको देखिए अच्छे से जोड़ देंगे। देखिए हमने इसको अच्छे से जोड़ दिया है एक वायर लेके। अब इसको काट के निकाल लेंगे, एक्स्ट्रा वायर को हम काट देंगे। अब इसको हम देखिए बजा के देखते हैं। देखिए हमारा साउंड बजने लगा है, कोई दिक्कत नहीं है। ज़्यादातर दिक्कत यहीं से होती है, साउंड अगर ख़राब होता है तो अब इसी तरह से साउंड को रिपेयर कर सकते हैं। देखिए कोई दिक्कत नहीं है, साउंड हमारा अच्छे से काम कर रहा है। यहाँ पे हम ग्लू गन से इसको चिपका देंगे ताकि ये कागज़ में अच्छे से चिपक जाएगा, तो ये दोबारा नहीं टूटेगा। क्योंकि साउंड बजेगा तो ये वायर भी लपेगा, इसलिए इसको चिपका देंगे अच्छे से कि ये कागज़ का ये कैप होता है, इसमें अच्छे से चिपक जाए। इसलिए इसको अच्छे से हम चिपका देंगे ताकि ये दोबारा न टूटे। देखिए हमने ग्लू गन से इसको अच्छे से चिपका दिया है। साउंड बजेगा तो कोई दिक्कत नहीं होगी। ये कागज़ में ही चिपका होता है, जो इसका ये पर्दा है इसी में चिपका होता है। यहाँ से थोड़ा और निकाल लेते हैं, निकाल के और अच्छे से चिपका देते हैं। अब हम जो कैप निकाला था इसके ऊपर से उसको यहाँ पे चिपका देंगे ग्लू गन की मदद से। थोड़ा करके यहाँ पे हम ग्लू गन लगा देंगे। थोड़ा थोड़ा चारों तरफ लगा देंगे ताकि उसको अच्छे से हम चिपका दें। इसको इस तरह से अच्छे से बिठा देंगे, यहाँ पे ये चिपक जाएगा अच्छे से। और थोड़ा डाल के चिपका देंगे। आराम से काम करें, कोई जल्दबाजी ना करें, क्योंकि ये पर्दा होता है जो स्पीकर का, ये कागज़ का होता है तो ये फट भी सकता है। इसलिए आराम से इसको चिपका देंगे। देखिए हमने इसको अच्छे से चिपका दिया है। देखिए कोई दिक्कत नहीं है। इसको हम पैक कर देंगे, यहाँ पे हम नटों को लगा देंगे। आप इस तरह से किसी भी साउंड को रिपेयर कर सकते हैं। ज़्यादातर साउंड में यहीं से दिक्कत होती है और कुछ नहीं होता है। इसमें एक कोयल होती है, अगर एक शॉर्ट हो गई तो स्पीकर हमारा बजना बंद हो जाता है। मीटर से चेक करके इसको रिपेयर कर सकते हैं।
देखिए अच्छे से काम कर रहा है, ये बढ़िया बज रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। हमारा वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। हमारे चैनल को सब्सक्राइब न किया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें।